नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं कि हिजकी क्यों होती है और इसका उपाय क्या है। तो हिजकी होने के कारण, प्रमुख कारण तो पेट का अपसेट होना है, यानी यदि पेट में एसिडिटी या गैस बनती हो तो भी हिजकी लग जाती है। दूसरा कारण हिजकी का होता है कि यदि डायाफ्राम सही से मूवमेंट ना कर रहा हो। तीसरा कारण हिजकी का होता है कि किडनी सही से काम ना कर रही हो। तो इन सभी स्थिति में हमें ये चमत्कारी उपाय कर लें तो हिजकी सदा के लिए चली जाएगी और दोबारा दिक्कत ना देगी। तो उसके लिए हमें क्या करना है, 4 छोटी इलायची लेनी है, उसको अच्छे से कूट पीस लें और उसको 500 ग्राम पानी लेकर अच्छे से उबाल लें। जब वो 200 ग्राम रह जाए तो उसको गुनगुना ही पी लें। ऐसा करने से जो हिचकी है वो चमत्कारी तरीके से गायब हो जाती है। छोटे छोटे टुकड़े अदरक के करके भी चूसने से हिचकी गायब होती है। यदि आपको ये मेरे टोटके पसंद आए हैं तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपको ये अच्छी लगी हो तो औरों को भी ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।